आपने YouTube पर बड़े बड़े क्रिएटर्स की वीडियो जरूर देखी होगी जो ऐसे टाइप के साउंड इफेक्ट यूज करते हैं। सिर्फ यही नहीं, ऐसे ही बहुत सारे टाइप के साउंड इफेक्ट्स की पूरी वेबसाइट है मेरे पास। अगर आपको इस वेबसाइट का लिंक चाहिए तो फॉलो करके कमेंट करो साउंड इफेक्ट्स, लिंक आपके DM में मिल जाएगा। वाओ